ओनिस्टा लाए हैं स्मार्ट स्कूल बेल, जिसमें बेल स्केड्यूलर आप आसानी से मोबाइल ऐप के साथ सेट कर सकते हैं और फिर पीरियड को स्केड्यूल टाइम के हिसाब से करवाने की जिम्मेदारी ओनिस्टा की। और हाँ, सिर्फ बेल ही नहीं, आप प्रेयर और अनाउंसमेंट भी ओनिस्टा से कर सकते हो। फर्स्ट पीरियड बिगिन। सुबह सवेरे लेकर तेरा नाम प्रभु। और स्पीकर की साउंड क्वालिटी भी बेहतरीन। और सबसे जरूरी बात, मुझे और देश भर के हजारों स्कूल्स को है ओनिस्टा पर पूरा विश्वास। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनिए स्मार्ट ओनिस्टा के साथ, क्योंकि जब स्कूल बढ़ेगा तभी तो देश भी बढ़ेगा। स्कूल बेल हो ऑटोमेटिक, अनाउंसमेंट भी स्मार्ट, ओनिस्टा लाए स्कूल में एक नई शुरुआत। School bell ho, automatic, announcement be smart. ONISTA Smart Bell System, एक नई शुरुआत।